बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुकिंग एंड व्लॉग विद गुड़िया में आप सबको वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ कोल्ड चॉकलेट केक। इसके लिए मैंने लिए ये मेरे पास हैं बिस्किट्स हैं, ये डाइजेस्टिव बिस्किट्स आप सकते हैं, मैरी बिस्किट जो भी ले रही हैं, दूध है और ये चॉकलेट सिरप है। ये मैंने चॉकलेट सिरप घर पे बनाया है। इंशाल्लाह मैं आपके साथ भी रेसिपी इसकी बहुत जल्द शेयर करूँगी। अब हम मिलते हैं रेसिपी तरफ। बिस्किट लेके इसको अपने दूध में डिप करना है, थोड़ा हल्का हल्का सा करना है और इसको अपने ट्रे में रख देना है। इसकी हम एक लेयर बना लेंगे। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। इस ईद पर गर्मी भी बहुत ज़्यादा है और ये मिनटों में बन जाती है। और कमेंट करके अपना फीडबैक दें कि आप लोगों को कैसी लगी। अब हम इसकी एक लेयर लगा लेंगे। हम इसके ऊपर चॉकलेट सिरप को लगा देंगे अच्छे से। बच्चों को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इसमें चॉकलेट बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। इसके ऊपर हम दूसरी लेयर लगा देंगे। इसके ऊपर भी चॉकलेट सिरप आ जाएगी। मैंने आपको दिखाई 2 लेयर था, लेकिन मैंने बनाई 3 थी क्योंकि फिर आप लोग बोर हो जाते हैं, इसलिए मैंने वीडियो शॉर्ट कर दी थी बहुत ज़्यादा। ये लास्ट लेयर है, इसके ऊपर भी मैं ऐसे चॉकलेट फैला दूँगी। आप जितनी चाहें इसकी लेयर्स बना सकते हैं। ये मैंने इसको अच्छे से सेट कर लिया। अब मैं इसको गार्निश करूँगी। आप किसी भी चीज़ से कर सकते हैं, मैं बिस्किट से ही करी थी। बहुत मज़े का लगता है जब ये क्रंची क्रंची मुंह में आता है ना। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है लुक वाइज, और खाने में भी बहुत ज़्यादा यमी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके अपना फीडबैक देंगे कि आप लोगों को कैसी लगी। हमारे कुकिंग एंड व्लॉग्स इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचेगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।